Assalamualaikum. This is Dr. Aisha. Stay healthy this winter. I'm going to share 10 incredible fruits that can naturally ease your flu, cough and cold. Here is 8. कीवी के अंदर बहुत अच्छे विटामिन सी और विटामिन ई होता है। इसके अंदर बहुत अच्छी एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज होती हैं और ये लंग्स हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है और आपकी जो रेस्पिरेटरी ट्रैक के लिए जो कफ में जो इरिटेशन हो रही थी उसको बहुत अच्छे से जो थ्रोट होता है उसको सूद करती है। इसको आपने किस तरह लेना है, आपने कीवी लेनी है, उसको योगर्ट के अंदर ऐड करें और ब्लेंड करें और आपने इसके अंदर एक फुल हैंड जो है स्पिनिच ऐड कर देनी है और ये स्मूदी टाइप बन जाएगा। दिस इज इनक्रेडिबल। इसको आप रॉ भी कंज्यूम कर सकते हैं और इसका जूस बनाएं स्मूदी और उसमें हनी ऐड करें। दिस इज आल्सो इनक्रेडिबल फॉर सोर थ्रोट।